अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं सब दोस्त। मैं आप सबका मेज़बान वारिस अली बात कर रहा हूँ। माशाल्लाह आज जो तारीख़ है 19 तारीख दूसरा महीना सन 2020। आज डेरा गाजी खान की मंडी लगी हुई है। माशाल्लाह आज आपको मैं राजनपुरी बकरे दिखा रहा हूँ। राजनपुरी बकरे हैं माशाल्लाह। ये कुल टोटल 13 दाने हैं कुल टोटल माशाल्लाह। प्योर राजनपुरी गुलाबी में है, वाइट आँखें माशाल्लाह। सबसे पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। वीडियो आखिर तक देखें माशाल्लाह। ये राजनपुरी बकरे हैं, कुल टोटल 13 दाने हैं। इसी कुर्बानी के लिए तैयार हैं, ये लगने वाले हैं इसी कुर्बानी में। 13 महीने 12 महीने इनकी एज है। खीरे बच्चे हैं माशाल्लाह, खूबसूरत और प्यारी चीज़ है। ये आप देख सकते हैं प्योर ही राजनपुरी में माशाल्लाह। वाइट आँखें इनकी, लंबी पूँछ है और वाइट आँखों में वाइट आँखें माशाल्लाह। कुल टोटल 13 दाने। इनकी जो प्राइस है 35 हज़ार रुपये। ये आपको 27 हज़ार के फ़ाइनल लगेंगे, 27 हज़ार के इसी कुर्बानी के लिए माशाल्लाह। 12-13 महीने इनकी एज है। खीरे बच्चे हैं, ये आप चेक कर सकते हैं। प्योर चीज़ है, नकोड़े भी अच्छे हैं इनके। कुल टोटल 13 दाने प्योर राजनपुरी गुलाबी में माशाल्लाह। कुल टोटल 13 दाने हैं। जिस भाई को चाहिए इंशाल्लाह मेरे व्हाट्सअप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। आपको मेरा व्हाट्सअप नंबर 034714815337 कॉन्टैक्ट नंबर भी है, व्हाट्सअप नंबर भी है माशाल्लाह। एक चीज़ ये भी है माशाल्लाह, ये 4 दिन हुए हैं इसको बच्चे दिए हुए हैं और इसने 3 बच्चे दिए हैं। इसका दूसरा सुआ है, दूसरे सुए पर भी 3 बच्चे दिए हैं। प्योर गुलाबी राजनपुरी माशाल्लाह, वाइट आंखों में। और बकरी का दूध भी अच्छा है, ये आप बच्चे देख सकते हैं। 3 बच्चे हैं और तीनों मेल हैं, तीनों नर हैं नर। दूध भी आपको बकरी का दिखाता हूँ माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ है, सीधा करिए। ये देखें, ये दांतों में 4 है, वाइट आंखें माशाल्लाह। इसके 3 बच्चे हैं। दूसरा सुबह दूसरे सुबह पर भी इसने 3 बच्चे दिए हैं माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ है। दूध भी आपको दिखाता हूँ। और इसकी जो फाइनल प्राइस है वो 45 हज़ार मांग रहे हैं। ये आपको 40 हज़ार की फ़ाइनल मिलेगी माशाल्लाह। दूसरा सुबह है, दूसरे सुबह पर भी इसने 3 बच्चे दिए। ये देखें माशाल्लाह, आप इसका दूध भी चेक कर सकते हैं। चड्डा भी अच्छा है इसका माशाल्लाह। 3 बच्चे पालती है माशाल्लाह। प्योर चीज़ है, वाइट में। दूध भी अच्छा है इसका। दूसरे सूबे पर भी इसने 3 बच्चे दिए हैं माशाल्लाह। दांतों में ये 4 है। जिस भाई को चाहिए मेरे व्हाट्सअप नंबर पर आप रब्ता कर सकते हैं। हम 12-1 बजे तक मंडी में होते हैं माशाल्लाह। 12-1 बजे तक जिस भाई ने रब्ता करना हो वो कर सकते हैं। ये देखें माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ है। 3 बच्चे, दूसरा सुबह दूसरे सूबे पर 3 बच्चे दिए हैं। दांतों में 4 है माशाल्लाह। और माशाल्लाह ये देखें 6 दाने ये भी हैं। आँखें भी वाइट हैं, गुलाबी, लंबे लंबे कान है माशाल्लाह। प्योर राजनपुरी, प्योर राजनपुरी है माशाल्लाह। और इनकी जो प्राइस है ये 30 हज़ार रुपये मांग रहे हैं। ये आपको फाइनल 25 के, मज़ीद भी कमी पेशी करा दूंगा जिस भाई को चाहिए। 30 मांग रहे हैं, फाइनल 25 के हैं ये। मज़ीद जितनी कमी पेशी होगी मैं आपको करा दूंगा। इनकी जो एज है 9 महीने एज है माशाल्लाह। खूबसूरत झालर भी आप चेक कर सकते हैं। ये कुल टोटल 6 दाने हैं, 6 खूबसूरत और प्यारी चीज़ें। प्योर राजनपुरी गुलाबी हैं, वाइट आँखें माशाल्लाह। और माशाल्लाह 10 दाने ये हैं। ये भी प्योर राजनपुरी माशाल्लाह, गुलाबी में वाइट आँखें इनकी। इनकी जो एज है 10-10, 11-11 महीने एज है। और इनकी प्राइस 30 हज़ार रुपये फ़ाइनल। ये आपको 25 के मिलेंगे माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ें ये आप चेक करें। नकोड़ा भी अच्छा है इनका। कुल टोटल 10 दाने हैं। जिस भाई को चाहिए इंशाल्लाह मेरे व्हाट्सअप नंबर पर आप रब्ता कर सकते हैं। ये देखें माशाल्लाह, 12-1 बजे तक हम मंडी में होते हैं। जिस भाई ने रब्ता करना हो बेशक कर सकते हैं। और जो भाई मेरे फार्म पे आना चाहता है मेरे फार्म पे भी आ सकता है। आपको अपने फार्म के जानवर दिखाऊंगा। अगर पसंद नहीं आए तो फिर आपको मंडी का विज़िट भी कराऊंगा माशाल्लाह। ये कुल टोटल 10 दाने हैं। इनकी फ़ाइनल प्राइस 25 हज़ार। मज़ीद जितनी कमी पेशी होगी वो भी करा दूँगा। ये देखें माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ है। टोटल 10 दाने हैं माशाल्लाह। और माशाल्लाह 9 दाने ये हैं। इनकी जो एज है 8-8 महीने एज है इनके। 8-8 महीने एज है इनकी माशाल्लाह। ये भी प्योर राजनपुरी में है, गुलाबी में है माशाल्लाह। अगवाट हुए गुलाबी में माशाल्लाह। ये आप देख सकते हैं। कुल टोटल 9 दाने हैं। इनकी एज 8-8 महीने। और इनकी जो प्राइस है 28 हज़ार मांग रहे हैं। ये आपको फाइनल 22 हज़ार के मिलेंगे। मज़ीद कमी पेशी करा दूँगा जितनी होगी। जिस भाई को चाहिए इंशाल्लाह मेरे व्हाट्सअप नंबर पर आप रब्ता कर सकते हैं। कुल टोटल 9 दाने, 8-8 महीने एज। ये फ़ाइनल 22 हज़ार के फ़ाइनल है। 22 के जितनी कमी पेशी होगी मैं वो भी आपको करा दूँगा। कोशिश करते हैं जितनी कमी पेशी होती है वो भी कस्टमर को करा देते हैं। कुल टोटल 9 दाने हैं माशाल्लाह। ये आप चेक कर सकते हैं। प्योर राजनपुरी वाइट में है माशाल्लाह। ये देखें, ये भी इसी कुर्बानी पे लगने वाले हैं। 8-8 महीने इनकी एज है। फाइनल 22 हज़ार, कमी पेशी भी करा दूँगा जिस भाई को चाहिए। ये 9 की लाट है, 9 की। और माशाल्लाह 12 दाने ये हैं। ये भी प्योर राजनपुरी वाइट में माशाल्लाह। ये आप देख सकते हैं, गुलाबी में। नकोड़े भी आप इनके चेक कर सकते हैं। कुल टोटल 12 दाने।
ये इनकी जो प्राइस है वो 30-30 हज़ार रुपये, ये आपको फाइनल 25-25 के मिलेंगे। मज़ीद कमी पेशी करा दूंगा जितनी होगी मुझसे। कुल टोटल 12 दाने हैं, 12 दाने हैं माशाल्लाह। ये देखें, नकोड़ भी इनके अच्छे हैं, नकोड़ भी आप चेक कर सकते हैं माशाल्लाह। 12-1 बजे तक हम मंडी में होते हैं। जो भाई रब्ता करें इंशाल्लाह कर सकता है। जो भाई मेरे फार्म पे आना चाहता है तो मुझसे रब्ता कर ले इंशाल्लाह। फार्म भी है मेरा, मेरे फार्म पे भी जानवर खड़े होते हैं, अबलग खड़े होते हैं, और मुंदरियाँ, भेड़ें, प्रेग्नेंट बच्चों वाली बकरियाँ हैं माशाल्लाह। हर किस्म का जानवर खड़ा होता है। ये देखें माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ें हैं। ये कुल टोटल 12 दाने हैं। ये आपको फाइनल 25-25 के, मज़ीद भी कमी पेशी करा दूँगा जितनी होगी मुझसे।